इस देश में आजादी के बाद इतना बड़ा महिला आंदोलन कभी भी नहीं हुआ। करीब 10 महीने से किसान रास्ते पे आ गए हैं, अपना घर छोड़ के, बच्चों को छोड़ के यहाँ पर आके दिल्ली के बॉर्डर पे बैठ गए हैं, लेकिन सरकार सुनने के लिए तैयार नहीं है। आज की सरकार, मोदी का सरकार, तालिबान के साथ बात करने के लिए तैयार है, लेकिन हमारे किसानों के साथ बात करने के लिए तैयार नहीं है। ये मजदूरों के खिलाफ है, किसानों के खिलाफ है, गरीबों के खिलाफ है, दलितों के खिलाफ है। आज पूरा जो खेती है वो अंबानी अदानी के हाथ में देने का साजिश चल रहा है। इस साजिश के खिलाफ पूरा देश में आज बंद मनाया जा रहा है। ಎಸ್ಎಸ್ ಅಖಿಲ ಭಾರತ ಮಹಿಳಾ ಸಾಂಸ್ಕೃತಿಕ ಸಂಘಟನೆಯಿಂದ ನಾನು ಇವತ್ತು ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇರೋದು. ದೆಹಲಿಯಲ್ಲಿ ಏನು ರೈತರ ಚಳವಳಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ, ಇಲ್ಲಿ 10 ತಿಂಗಳಿಂದ ರೈತರು ಹೋರಾಟಗಳು ನಿರತರಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಒಂದು ಕರೋನಾ ಮಹಾಮಾರಿ ಮಧ್ಯನೂ ಕೂಡ ಅಂತ ಅಭೂತಪೂರ್ವ ಹೋರಾಟ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಇಡೀ ದೇಶನೇ ಬೆಚ್ಚಿ ಬೀಳೋ ಅಂತ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಹೋರಾಟ ಆಗಿದೆ. ಇತಿಹಾಸದಲ್ಲಿ ಅವರು ಇಂತ ಒಂದು ಹೋರಾಟ ನೋಡೋದಕ್ಕೆ ನಮಗೆ ಅಸಾಧ್ಯ ಆಗಿರೋ ಪರಿಸ್ಥಿತಿನಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಡೆಲ್ಲಿನಲ್ಲಿ ಹೋರಾಟ ಯಶಸ್ವಿಯಾಗಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅದರ ಪ್ರಯುಕ್ತವಾಗಿ ನಾವು ಮಹಿಳಾ ಸಂಘಟನೆಯಿಂದ ಈ ರೈತರ ಹೋರಾಟಕ್ಕೆ ಅವರ ವಿರೋಧ ಕಾಯ್ದೆಗಳನ್ನು ನಾವು ವಿರೋಧಿಸಿ ಅವರ ಹೋರಾಟಕ್ಕೆ ಬೆಂಬಲಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಇವತ್ತೇನು ಕರಾಳ ಕಾಯ್ದೆಯನ್ನು ತಗೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ, ಅದನ್ನು ವಾಪಸ್ ತಗೊಳ್ಳೋವರೆಗೂ ನಾವು ಈ ಹೋರಾಟನ ನಿಲ್ಲಿಸೋದಿಲ್ಲ. किसानों को इतना हल्के में मत लो, लाठी चार्ज तुमको करने आता क्या? किसान अगर लाठी चार्ज करना शुरू कर दिए कोई नहीं बचेगा मैदान में, इतना याद रखना। किसानों के साथ में दुश्मनी से नहीं, अपनेपन से पेश आइए। हम बार बार कह रहे हैं किसान आंदोलन को कुचलने की आप सोचो भी मत। जिस तरीके से आप जहाँ जहाँ वहाँ पर बीजेपी के बदमाश और बीजेपी के लोग, आरएसएस के लोग जो देशद्रोही का काम कर रहे हैं अधिकारियों के हाथ से, वो ठीक नहीं है। उनकी चमचागिरी करने के लिए आप यहाँ पे ड्यूटी मत करिए। कानून सुव्यवस्था संभालने की आप जरूरत है। कहना ये चाह रहा हूँ कि भाई 10 महीने से मोदी बच्चा क्या कर रहा है भाई, उसको लेके आना खींच के। दोषी वो है, देश का दोषी है, किसानों का दोषी है, कामगारों का दोषी है, उसको ला के उनके ताबे में दे दो। ಈ ಹೋರಾಟ ಅದಾನಿ ಮತ್ತು ಮುಕೇಶ್ ಅಂಬಾನಿ ವಿರುದ್ಧ ಬರೇ ಬಿಜೆಪಿ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ಅದಾನಿ ಮತ್ತು ಅಂಬಾನಿ ವಿರುದ್ಧ ಹೋರಾಟ ನಡೀತಾನೆ ಇದೆ. ಈ ಒಂದು ಕೃಷಿ ಕಾಯ್ದೆಗಳನ್ನು ತಗೊಂಬಂದ್ರೆ ಅವರು ಈ ಕೃಷಿ ಕಾಯ್ದೆಗಳನ್ನು ಬರೇ ರೈತರಿಗೆ ಅಷ್ಟೇ ಅಲ್ಲ, ಇಡೀ ದೇಶದ ಜನಸಮೂಹ ಮೇಲೆ ಭಾರೀ ಆಘಾತವಾಗ್ತಾನಿದೆ, ಭಾರಿ ಪೆಟ್ಟು ಬೀಳ್ತಾನಿದೆ. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಇವತ್ತೇನು ಬಂದ್ ಕರೆ ಕೊಟ್ಟರೆ ಎಲ್ಲ ರೈತ ಸಂಘಟನೆಗಳು ಈ ಒಂದು ಬಂದನ್ನು ಇಡೀ ಜನಸಮೂಹ
यशस्वी और मत मत धन्यवाद इष्टपड़ती नानु गुलबर्ग में भी सब बंद हो गया, बस बंद हो गया और अड़त बंद हो गया, सभी बंद हो गया है। जो केंद्र सरकार ने जो जन विरोधी जो नीतियाँ लेके आया इसके खिलाफ ये आंदोलन चला रहा, और जो हर चीज़ का जो महंगाई जो हो रहा, हर चीज़ का रेट तो जो बढ़ रहा है उसके खिलाफ ये आंदोलन हो रहा, और जो प्राइवेटाइजेशन कर रहा तो रेलवे विमान हर चीज़ का जो प्राइवेटाइजेशन हो रहा, हर क्षेत्र का प्राइवेटाइजेशन हो रहा उसके खिलाफ ये आंदोलन चला रहे साथियों। सो इस आंदोलन में गुलबर्ग के लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग आके इस आंदोलन का कामयाब ಆದ್ರೆ ಮೋದಿ ಜಿಯವರೇ ನಿಮ್ ಬರ್ತಡೆ ಮಾಡೋದು ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಅಲ್ಲ, ರೈತರು ರೋಡಿ ಕೂತಿದ್ದಾರಲ್ಲ ತಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಕುಟುಂಬದವರನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಮೊದಲು ಅದನ್ನು ಗಮನಿಸ್ತೀನಿ, ಆಮೇಲೆ ನಿಮ್ಮ ಬರ್ತ್ಡೇ ಪಾರ್ಟಿ ಆಯಿತು ಆಮೇಲೆ ಇದೆಲ್ಲ ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನು ಪರಿಹಾರ ಮಾಡಿ ನಿಮ್ಮ ಬರ್ತ್ಡೇ ಪಾರ್ಟಿಗಳನ್ನು ಮಾಡ್ಕೋರಿ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಇಷ್ಟು ಕಷ್ಟಪಟ್ಟು ಯಾರು ರೋಡಿಗೆ ಇಳಿಯೋದಿಲ್ಲ, ಅವ್ರಿಗೆ ಕಷ್ಟ ಬಂದದಂತೆ ರೋಡಿಗೆ ಇಳ್ತಾರೆ, ನಿಮಗೆ ಎದಕ್ಕೆ ಆಯ್ಕೆ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ ನಾವು, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಳ್ಳೇದು ಮಾಡ್ರಿ ಅಂತೇಳಿ ಆಯ್ಕೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಜನ, ನೀವೇನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ, ನೀವೇನು ಮಾಡ್ತೀರಾ, ದೇಶದ್ರೋಹಿಗಳನ್ನು ಮುಂದೆ ತಂದು ಅಂಬಾನಿ ಅಂತ ಬಿಲ್ಡರ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಕಟ್ಟಡ ಬಡ ಕುಟುಂಬಗಳ ಕಟ್ಟಡ ಕೆಡವಿ ಅವ್ರ ಬಿಲ್ಡರ್ಸ್ಗಳ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ಗಳನ್ನು ಕಟ್ಟಿ ನಿಮ್ಮ ಪಾಕೆಟ್ ಮನಿಯನ್ನು ಹೆಚ್ಚು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ। ಕಿಸಾನ್ ವೋ ಹಸ್ತಿ ಹೈ ಜೋ ಭೂಖ ಮಾರಿ ಸೇ ಬಚಾತಾ ಹೈ, ಕಿಸಾನ್ ವೋ ಹಸ್ತಿ ಹೈ ಜೋ ಭೂಖ ಮಾರಿ ಸೇ ಬಚಾತಾ ಹೈ। ಆಜ್ ಕಿಸಾನ್ ದಿಲ್ಲಿ ಮೇ 9 ಮಹೀನೆ ಸೇ ಸಡಕೋಂ ಪರ್ ಬೈಠೆ ಹುವೆ ಹೈ ದಿಲ್ಲಿ ಬಾರ್ಡರ್ ಪರ್, ಉಸ್ಕೆ ಬಾವಜೂದ್ ಭಿ ಆಜ್ ಕಿಸಾನೋ ಕೋ ಹಕ್ ನಹೀ ಮಿಲ್ ರಹಾ, ಉನ್ಕೆ ಜೋ ರೈಟ್ಸ್ ಹೈ ಜೋ ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಮೇ ಜೋ ಕಾಲೆ ಕಾನೂನ್ ಕೆ ಖಿಲಾಫ್ ಜೋ ಹಮ್ ಲೋಗ್ ಆವಾಜ್ ಉಠಾ ರಹೆ ಹೈ। ಕಾನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಯೇ ಕಹತಾ ಹೈ जब कौन सा भी कानून बनता है तो पब्लिक के बीच में वो होकर बनना चाहिए, लेकिन यहाँ रातों रात कानून पास होते हैं, रातों रात बिल आते हैं, कुछ पता नहीं चलता। ये तीन जो एंटी फार्मर बिल लाए हैं इसको वापस लेना होगा। बीजेपी सरकार ने तीन काले कानून पास किए थे, इसके विरोध में हमारे किसान लगातार 10 महीनों से दिल्ली बॉर्डर पर अपना विरोध जता रहे हैं। फर्स्ट तो सलाम है उन शहीदों को जो इन तीन काले कानून को रद्द करने के वास्ते अपनी जानें गंवा दी। सलाम है उन किसानों को जो 10 महीने अपना प्रोटेस्ट जारी रखे, अपना आंदोलन जारी रखे, इस बीच उन लोगों को इतना स्ट्रगल करना पड़ा। सलाम है उन किसानों को जो आज 10 महीने हो गए हैं लेकिन अपना आंदोलन नहीं ख़त्म करे। ये आंदोलन जब तक जारी रखेंगे जब तक ये सरकार ये काले कानून वापस नहीं लेती। सलाम है उन सभी लोगों को जो इस आंदोलन का सपोर्ट करते हैं। किसानों के आह्वान पर हम लोगों ने आज 27 को सारा इंडिया बंद किया था। हम जो जो लोग भी इस सपोर्ट में साथ दिए हैं उन सबको भी सलाम है। ये होराट के मसी बड़ी ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಏನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದೆ ಅಂದರೆ ಅವ್ರಿಗೆ ರೊಕ್ಕ ಕೊಟ್ಟು ಕುಂದಿರ್ಸ್ಯಾರ ಅಂತೇಳಿ 11 ತಿಂಗಳಾಯ್ತು ಅವರು ರೊಕ್ಕ ಕೊಟ್ಟು 11 ತಿಂಗಳವರೆಗೂ ತಮ್ಮ ಜೀವದ ಹಂಗು ತೊರೆದು ಲಕ್ಷಾಂತರ ರೂಪಾಯಿ ಕೊಟ್ಟರೂ ಯಾರೂ ಕೂಡಕ್ಕೆ ಅಷ್ಟು ಜನ ಕೂಡಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯನೇ ಇಲ್ಲ, ಇದು ಸ್ಪಷ್ಟಪಡಿಸಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೀನಿ। ಜೊತೆಗೆ ಜನರ ಒಂದು ಜೀವನವನ್ನು ಕಾಪಾಡೋದು ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಯಾರೇ ಸರ್ಕಾರ ಇರಲಿ ಅದರ ಜವಾಬ್ದಾರಿ, ಬೇಸಿಕ್ ನೀಡ್ಸ್ ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಆರೋಗ್ಯ, ಕುಡಿಯೋ ನೀರು, ಆಹಾರ ಇದೆಲ್ಲ ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಮಿನಿಮಮ್ ಕೊಡಬೇಕಾಗಿರೋದು ಸರ್ಕಾರದ ಜವಾಬ್ದಾರಿ। ಲಗಾತಾರ್ ಎಹ್ತಿಜಾಜ್ ಕರ್ರಹೆ ದಿಲ್ಲಿ ಮೇ ಔರ್ ಕೇಂದ್ರ ಸರ್ಕಾರ ಕೋ ಜೂ ಭಿ ನಹೀ ರೋಕ್ ರಹಿ ಹೈ। केंद्र सरकार अंधी बहरी और गूंगी हो चुकी है क्योंकि ना किसी की सुन रही है, ना किसी को किसी का बारे में बोल रही है, ना किसी के बारे में बात कर रही है, ना किसी की बात सुन रही है। ये केंद्र सरकार दरअसल उन अंबानी और अदानी का ब्रांड एम्बेसडर हो गए हैं। नरेंद्र मोदी जी
ब्रांड एम्बेसिडर हो गए हैं अंबानी और अदानी के, क्योंकि वो किसानों की बात नहीं सुनते, महिलाओं की बात नहीं सुनते, विद्यार्थी की बात नहीं सुनते, खाली उन पूंजीपतियों की बात सुनते हैं। देश को कैसा लूटा जाता है ये सुनते हैं मोदी सरकार। हमारी ये मांग है, मोदी सरकार जल्द से जल्द ये जो कानून लाया है ये वापस लो, क्योंकि 10 महीने हो चुका है, ये आज़ादी की दूसरी लड़ाई चालू हो चुकी है हिंदुस्तान में। किसानों की तरफ से बहुत से पार्टीज वालों ने आज इस आंदोलन को सपोर्ट भी किया और कामयाब भी रहा। मैंने बात कल भी आपसे लोगों से कही थी, ये किसानों का मसला नहीं, पूरे इंसानों का मसला है। अगर जब खाने के वादे हो जाएंगे तो तब लोग लगता है कि अपने घरों से बाहर निकलकर किसानों का सपोर्ट करेंगे, किसानों का साथ देंगे। आप जानते हैं कि आज 10 महीने हो चुके हैं कि किसान अपने हुकूक के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं। 700 से ज़्यादा किसान शहीद हो गए, इनको आज भी होश, इस हुकूमत को अभी भी होश नहीं आ रहा है। हम अपने देश के प्रधानमंत्री से हमें रिक्वेस्ट करते हैं, डिमांड करते हैं कि जो काले कानून लाए गए हैं इसको फौरन वापस ले लें। आरएसएस न तानाशाही, नड़ियो दिल्ला, नड़ियो दिल्ला, नड़ियो दिल्ला, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, आरएसएस की गुंडागर्दी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। और बंधन मैडम।